रमज़ान शरीफ के बाद दोबारा से वापस अपनी रूटीन पे कपड़े लॉन्ड्री में डाले और फिर बारी आ गई थी लहसुन प्याज अदरक ये सब कुछ काटने की। तो इसकी कटिंग की। उसके बाद मैं सोच रही थी मैंने पकाना क्या है। फिर मेरे हस्बैंड ने मुझे कहा था कि मटन का सालन बना दो शोरबे वाला। अच्छा मुझे समझ ही नहीं आई। पहले तो मैंने प्याज रखा, उसके बाद मैंने डाला साबुत गरम मसाला, ऑयल डाला और इसको ना थोड़ा सा लाइट से गोल्डन किया। फिर इसमें लहसुन अदरक सब्ज मिर्च का पेस्ट डाल के ना इसको मिक्स किया। उसके बाद मटन डाल के इसको हल्का हल्का भुना। फिर इसमें थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी क्रश चिली, थोड़ी सी रेड चिली पाउडर डाल के ना फिर इसे अच्छी तरह भून लिया। फिर ये ना मैंने टमाटर का पेस्ट बनाया, लेकिन इतना वाइट पेस्ट बना क्योंकि लहसुन अदरक सब्ज मिर्च वाले पानी में मैंने मिक्स कर दिया था दोबारा से। फिर एक टमाटर और डाला। जब ये भुन गया इसको प्रेशर लगाया और लॉन्ड्री कंप्लीट। दोबारा से फिर से कपड़े डाले। अच्छा इतने में ना मैंने सोचा कि ना मैं ये कपड़े डालने के बाद बर्तन साफ कर लूँ। साफ करके ना मेरे जहन में आज ये था कि बॉयलर चेक करना है वो ठीक है या नहीं, क्योंकि पता नहीं क्यों मुझे लग रहा था वो लीकेज ना। और ये देखिए ये सारा बॉयलर लीक कर रहा था। इतना इसने तंग किया ना। फिर मेरे हस्बैंड ने बॉयलर ठीक करने वाले को फोन किया तो वो मिला। उतनी देर में मटन जो था वो कुक हो गया। उसमें देसी घी डाला, जीरा डाला, ब्लैक पेपर डाला और इसको अच्छी तरह भुना। अच्छा मैंने ना इसमें आलू डालने थे, लेकिन मेरे हस्बैंड कहते नहीं मैंने तो आलू कहा ही नहीं था डालने, मैंने आलू भी काट के रखे हुए थे। फिर मैंने आलू को वैसे रहने दिया और आटा गूंदा। इतना ये मजे का मटन बना था ना, बस क्या ही बताऊं। हालांकि इसका प्याज ना ज्यादा गोल्डन हो गया था, मतलब थोड़ा थोड़ा जल सा गया था। फिर भी बचत हो गई, लेकिन ये बहुत ही मजे का बना था। रोटियां बनाने लग गई। बस ईद पे तो किसी ने नहीं आना था और ना ही मैंने कहीं जाना था। और ये शाम की रूटीन तो आपको पता है, लेकिन ये ना समझ लेना ये रमजान शरीफ चल रहा है। रमजान शरीफ कोई नहीं चल रहा। हम लोगों ने डाइटिंग स्टार्ट करनी है फिर से, लेकिन क्या फायदा डाइटिंग का। मेरे हस्बैंड को ना डाइटिंग करवाने का कोई फायदा नहीं है। एक्स्ट्रा ही खाना खाया जाता है इससे। तो डाइटिंग वाला खाना अलग से खाना है और दूसरा खाना भी खाना है, मतलब रोटी और ये सब कुछ। तो फिर कोई फायदा नहीं इनको डाइटिंग करवाने का। ओवन को मैंने प्री हीट किया था, उसमें लगाए चिकन पीस और फिर मैं चाट बना रही थी। ये चाट तो मेरे हस्बैंड को ना बहुत ही पसंद आई कि उनकी मनपसंद चाट बन गई है। अगर लोगों को माफ कर देने वाला शख्स कतई ताल्लुक कर ले तो समझ जाए इसकी बर्दाश्त को आखिरी हद तक आजमाया गया होगा। वरना ऐसा शख्स हर मुमकिन कोशिश करता है कि रिश्ता बरकरार रहे, तो कभी भी किसी को इस हद तक ना आजमाए कि वो कतई ताल्लुक ही कर दे। हो सकता है वो आपसे ताल्लुक खत्म करने के बाद बहुत सुकून महसूस करे। क्या पता आपने उसे किस हद तक आजमाया हो या किस हद तक तंग किया हो। तो सोचे जो आपको छोड़ने के बाद सुकून महसूस करे तो वो किस अजियत में होगा। तो क्या आप चाहेंगे कि कोई आपकी वजह से अजियत में हो। मेरे हस्बैंड ने ना एयर फ्रायर खोला तो मुझे कहते वो रोटियां मिल गई, क्योंकि ये पीछे खड़े बोली जा रहे थे मुझे रोटी खानी है, मुझे एक रोटी बना दो बस। मैंने कहा आप फिर कौन सी डाइट कर रही हैं, सुबह भी रोटी बनाई है अब फिर मुझे तो कोई फायदा नहीं है ना मैं आपके लिए इतनी मेहनत करूँ, डाइटिंग का अलग से बनाऊँ और खाने अलग से बनाऊँ। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है लाइक कर दे और फॉलो भी कर दे। तो बस